आइए फिर से जानते हैं कि मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं। सबसे पहले स्टार वार्स मूवी में जो ये लेजर वाली गन है उसके चलने की आवाज इन्होंने ऐसे निकाली थी। नेक्स्ट आइस एज मूवी में जो भारी भरकम हाथी के चलने की आवाज निकालनी थी तो उन्होंने पेड़ के मोटे तले का इस्तेमाल किया। नेक्स्ट जब मूवीज में चूहे के चलने की आवाज निकालनी होती है तो उसे ये छोटी लकड़ियों की मदद से बनाते हैं।